क्या आपको पता है मैं आज अपनी छबड़ी लेकर आई हूँ। हाँ, और मैं अपना ट्रक लाई हूँ। ओह, इससे सही रहेगा, हम अपना कूड़ा भी किसी और का ट्रैक्टर लेना नहीं पड़ेगा और हम इसमें ही डाल आएंगे और नहीं हमें छबड़ी लेनी पड़ेगी अंकल से। ओह, अब हम आधे रास्ते में पहुँच गए हैं। अब हम चल रहे हैं हल्के हल्के। ओह, वैसे तो ये बात है कि हम निशा, आज हमें काफी मजा आएगा। बच्चों, कल संडे है, देखो हम अपने मट्टी के पास पहुंच चुके हैं। ओ, फिर से हमारी मट्टी बहुत गंदी है। चलो हम फिर से इसे छानते हैं। चलो बच्चों, हम फिर से अपना काम शुरू करते। हम हर संडे आते हैं और हम हर संडे साफ करते हैं, फिर हम खेलते हैं। ओ, इसलिए कोई और बच्चा साफ नहीं करता, इसलिए बच्चे हम सफा कर लेते हैं। आप ट्रक साइड में खड़े हो जाओ। चलो पहले मैं बैग कर लेता हूँ। देखो मैंने बैग कर लिया है। अब आप दोनों उतर जाओ। मैं तो उतर गई। ओहो, यहाँ पे कितनी गंदगी हो रही है। मैं भी उतर गई निशा। ओह, हमने अपनी छबड़ी भी डाल ली है। ओह, चलो हम पहले फिर से अपना काम स्टार्ट करते हैं। ओह, हाँ, चलो हम अंकल से और पहले हम देखने चलते हैं अंकल की छबड़ी है या नहीं। मुझे तो काफी पुरानी थी। ओह, वो कहे थे चलो हम एक बार पहुंचने चल रहे हैं, फिर हम उनसे छबड़ी लेने चलते हैं, देखते हैं वो क्या कहते हैं। चलो निशा चलो। अब आप ट्रक भाई यहाँ रहना और हम अभी आते हैं। ओहो अंकल, ओ बच्चों, आप हर संडे आते हो। हाँ अंकल। ओ बताओ तो कि आप ये छबड़ी कहोगे, आज आप सोई नहीं हो। बच्चे क्या बताऊं मैं, मेरी तो टूट गई। एक बार मैं बैठा तो वो नीचे कोई निकल गई। ओहो, अभी टूट गया। इसलिए आज मेरे पास इतने पैसे भी नहीं जो मैं नई छबड़ी ला सकूं। और अब मुझे लगता है अब तो मुझे नीचे सोना पड़ेगा। ओह अंकल, ऐसे मत कहो। आपने हमारा मदद की थी, अब हम आपकी मदद करें। अंकल, हम भी छबड़ी लाए हैं नहीं, हम आपको मट्टी छान के फिर आप उसमें सो जाया करें। थैंक यू बच्चों, आप बहुत अच्छे हैं। चलो अब हम देखते हैं चल के। चलो अब बच्चों, हम अपनी मट्टी के पास आ चुके हैं। चलो अब मट्टी छानना शुरू करते हैं। ओह निशा, आप तो यहाँ खड़ी हो जाओ दोनों। ओहो, मैं तो यहाँ ही खड़े होकर देखूंगी। अब हमारे मट्टी छानने वाले छानेंगे। चलो बच्चों, हम मट्टी छानना स्टार्ट करते हैं बच्चों। ओहो, चलो मट्टी हम ले लेते हैं बच्चों। ओहो, मट्टी हम ले रहे हैं। ओहो, हमें लगता है काफी टाइम लग जाएगा छानने में। ऐसा नहीं होने का बच्चों। ओ बच्चों, ये बताओ ये क्या निकला है हमारे इसके अंदर। ये क्या है बच्चों? ओ अनीशा, ये देखो क्या है। ओ हमारे अनीशा देखो, और एक अनीशा। ओहो, ये क्या है? ओहो, ये तो वाइट से है। चलो मैं यहाँ को खड़ी होकर देखती हूँ, तुम भी देखो ये है क्या। वैसे हम अपने हाथ में ले लेते हैं बच्चों। देखो बच्चों, ये तो कितने अच्छे हैं। और ये तो ऐसे लगता है कहीं के डायमंड। मगर डायमंड इनके कैसे बनेंगे, वो तो हल्के हल्के गोल से होते हैं। चलो कोई बात नहीं बच्चों, हम इन्हें अपने पास रख लेते हैं, फिर हम इन्हें जाकर अपनी मम्मी को दिखाएंगे, अपनी फैमिली को। सही कह रही हो निशा। वो तो हम दोनों तो एक ही घर में रहते हैं, इसलिए हम दोनों लेकर चलेंगे। चलो हम इन्हें उतार कर आपके आगे रख देते हैं और आप इनका ध्यान रखना। वो हमें तो काफ़ी मिल गए, और जैसे ये ही डायमंड हुए तो हमें तो लॉटरी लग जाएगी। ओह, कोई हमें फंसा तो नहीं रहा। ओ निशा, तुम कैसी बात कर रही हो? ऐसे कौन फंसाता है अपने को इतने महंगे
डायमंड कोई ऐसा फेंक देगा? नहीं तो मुझे डर लग रहा है। वो डरने की क्या बात है, मैं अपना कूड़ा रख देती हूँ। ओहो, उसमें भी आ चुका है हल्का हल्का। ओह, मैं इसे छान देती हूँ। चलो बच्चों, हम फिर से वो छानते हैं। देखो बच्चों, हमारा कूड़ा पहले ही निकलने लगता है। इसमें हमें बहुत देर लगती है आधे में छानने में। वो फिर से निकले डायमंड। ओह, ये तो काफ़ी होते हैं मुझे लगता है। ओ बच्चों, हमें देखो बच्चों, ये कितनी अच्छी डायमंड है। अनीशा, आपको अच्छे लगे डायमंड? हम ओहो, कोई बात नहीं, डायमंड नहीं है ये, कुछ वैसी शीशा या पत्थर है। अनीशा, तुम भी कैसी बात करती हो? हमें देखना होगा, तभी हम अपनी फैमिली को जाकर दिखाएंगे, तभी तो वो बताएंगे। वैसे वो देखो, अंकल हैं कहाँ? अंकल तो वैसे हम ऐसी बातें छानते हुए वो हमारे पास आ जाते हैं। आज है कहाँ वो? देखो तो जरा, वो देखो, वो तो एक उल्टा सीधे बैठे हुए हैं। पता नहीं क्या कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सही कह रही हो निशा तुम, पता नहीं क्या सोचते रहते हैं वो तो हमेशा। हो, हम यहाँ पूरा कर हाथ से भरते हैं। देखो बच्चों, ऐसे हमारी मिट्टी जल्दी छन जाएगी और हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं पड़ेगी। ये देखो बच्चों, ये कितनी अच्छी छन रही है। ओहो, अब का हम इसमें ही फेंक देते हैं। ओहो बच्चों, अनीशा तुम यहाँ से हट जाओ, आप वो धूल आ रही है। सही कह रहे हो आप। ओहो, यहाँ पर एक बस कैसे आई खड़ी होने? ओ, यहाँ पर एक बस क्यों आई? बस वाले अंकल, आप यहाँ पे खड़े क्यों हो? ओहो, मैं यहाँ पे वैसे ही खड़ा हूँ। ओह, मैं यहाँ से खड़ा हूँ। ये हमारे हीरे नहीं दिले, इसलिए मैं हीरे एक साइड कर देती हूँ। सही कह रहे हो। और मैं हम अंकल, हम आपकी बस से खड़े हो जाएं? हाँ हाँ, क्यों नहीं बच्चों। ओह, हमने तो इसमें से निकाले नहीं डायमंड। ओह, चलो बच्चों, हम निकालते हैं, या हम थोड़े से निकाल लें और फेंक दें बच्चों? नहीं नहीं, ये गलत बात है। हमें लेकर जाना चाहिए तो सब लेकर जाओ, वरना क्या फ़ायदा जो हमें और नुकसान भी मिले। ये हमें मिले हैं। ओहो, चलो हम इन्हें एक बार लेके भी चलते हैं। यहाँ पर तो छोटे छोटे हैं, बहुत बड़े बड़े डायमंड है। तो देखो बच्चों, हमारे पास इतने डायमंड हो गए। चलो बच्चों, देखो हमने मिट्टी। ओ बच्चों, वो ये देखो कितने अच्छे फूल बन गए बच्चों। ये तो कितने प्यारे फूल हैं। ओ बच्चों, ये तो कितने प्यारे प्यारे फूल लग रहे हैं। ये देखो बच्चों, ये अब तो फूल नहीं बन पाए। चलो हम अब ऐसे ही रख देते हैं। अब हम फिर से अपनी मिट्टी का काम करते हैं बच्चों। अब हम ऐसे जल्दी जल्दी छान लेंगे और अपने घर खेल कर कूद कर मस्ती करके चले जाएंगे बच्चों। ओहो, अब क्या जल्दी सन जाएगी बच्चों। ओह, ये तो डायमंड फिर से इतना लंबा मिला मुझे। और एक तो ये रहा बच्चों। चलो हमने रख ओ हमने तो गलत फेंक। ओए, हमें तो यहाँ पे रखने था। ये देखो बच्चों, यहाँ पर धूल भी काफी उड़ गई है बच्चों। ओहो, देखो, हमने पहले इसमें फेंक देते हैं, तभी हम पे ज़्यादा कूड़ा नहीं आने का। इसमें ये बहुत मोटी है, इसमें सब कूड़ा आ जाता। चलो बच्चों, अब हम अपना डायमंड निकालते। ओ बच्चों, ये हमारे पीछे है क्या? ओहो बच्चों, देखो, यहाँ पर तो बहुत बड़ा ट्रैफिक लगा हुआ है। ओहो बच्चों, हमने तो इधर देखा ही नहीं। यहाँ पर तो काफ़ी बड़ा ट्रैफिक भी है। हाँ हाँ बच्चों, हाँ। अरे बच्चों, देखो, यहाँ पर तो काफ़ी ट्रैफिक है। हमें तो मालूम ही नहीं था कि हमारे मिट्टी के पास तो यहाँ पर ट्रैफिक भी रहता है। यहाँ तो कारें आती हैं और चली जाती हैं, और यहाँ पर तो काफ़ी मज़ा आता है ना बच्चों।
क्योंकि यहाँ तो बहुत ही बच्चे रहते हैं, आते रहते हैं, इसलिए हम मज़ा आता है। चलो हम अब अपनी मट्टी के पास चलते हैं बच्चों। तो हमने मट्टी छान चुके हैं। अब के तो हमें 2 हीरे मिले, आई मीन डायमंड मिले। अब हमने सारा को, ओ बच्चों देखो, मैं हर एक कूड़ा इसमें समझ के इसमें डाल देती हूँ। मैं तो भूल ही गई। ओहो, चलो आप पहले कूड़ा फेंक आओ, इसलिए मैं अपनी डायमंड को इससे ढक देती हूँ। जल्दी चलो, मैं जाता हूँ और फेंक के आ जाता हूँ। सही कह रहे हो आप। चलो आप कूड़ा फेंक आओ। ओहो, अब वो हमने हीरे ढक दिए। ओ बच्चों देखो। अरे बच्चों, अब हम इन हीरो को कैसे अपने, ओबे हाँ, हम तो बच्चों अपने ट्रक में इन हीरो को लोड कर लेंगे और इनको सबको अपने घर लेके जाएंगे। फिर मम्मा को दिखाएंगे, हम अपनी मम्मी को दिखाएंगे ये है क्या, ये हीरे हैं या कुछ और चीज़। ये हीरे होंगे तो हम अपने घर रख लेंगे, हम मालदार हो जाएंगे। फिर हम तो इनसे बहुत ज़्यादा खिलौने लाएंगे अपने खेलने के लिए, है ना बच्चों। और अच्छी छबड़ी भी लाएंगे मट्टी छानने के लिए। अबे ये तो ट्रक हमारा आ गया है मट्टी लोड कर कर। ये चलो ट्रक भाई तुम यहाँ ही खड़े रहो, हमें अभी यहाँ पर खेलना है। पहले आप अपने हीरे एंड डायमंड मेरे ट्रक में डाल दो, वरना कोई और ले जाएगा। ठीक कह रहे हो आप, जल्दी इसमें लोड कर लो। ओ मैं तो हल्का, वो देखो बच्चों कितने प्यारे हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ओहो, सब भर दो, यहाँ कोई भी नहीं रहना चाहिए। हाँ कोई भी ले जाएगा, हमने बहुत मेहनत से उठाए इनको बीने थे। चलो बच्चों ने जल्दी लोड कर दो हमारे ट्रक में, इधर डाल दो, ट्राली में डाल दो। जी पहले हम इसमें कर लेते, जो कूड़ा होगा वो नीचे गिर जाएगा। चलो एक बार इन्हें छान देते हैं। इनमें से कुछ नहीं निकला। ओहो देखो बच्चों, कोई कोई हीरा बिल्कुल वाइट है। ये हीरा तो बिल्कुल वाइट है बच्चों, देखो। इन्हें आप डाल दीजिए। मैं इसमें डाल देती हूँ। ये तो बच्चों कितनी अच्छी तरह से बोल रहे हैं। और अब मैं इसके ऊपर से ही ये ढक देती हूँ या नहीं? ढक दीजिए, वरना कोई उठाकर ले जाएगा। हम इसे ऐसे ढक देते हैं, है नो। चलो आप थोड़े से आगे को चले जाओ, मैं आगे हो चुका, जल्दी आप खेलो और फिर हम चलेंगे अपना। ओहो बच्चों देखो माला। चलो हम खेलते हैं। अनीसा इधर को आ जाओ, जल्दी पास में को आओ, खेलो, फिर हम चलेंगे, ठीक है ना। मैं आ गई। अनीशा तुम मुझे कैसे खींच के आ रही हो? सॉरी। ओ मैंने आप, ओ तुमने तो मुझे गिरा ही दिया अनीशा। ओहो देखो मैं जा रही हूँ मट्टी के ऊपर। अनीशा तुम ये तो देखो, मैं भी आऊँगी या नहीं? आप तो खुद के आगे जा रही हो। चलो ठीक है मैं जा रही हूँ। ओ नहीं मैं आऊँगी, मैं नहीं। ओ हम दोनों आ गए। ओ चलो अब हम देखते हैं सबसे पहले ऊपर कौन आता है। चलो पहले हम नीचे चलते हैं अनीशा। चलो अनीशा हम आ चुके हैं। 1 2 3 रेडी स्टेडी एंड गो बच्चों। ये तो बहुत मट्टी भारी है। ओ मैं जा रही हूँ आगे। मैं ओहो हम दोनों आ गए अनीशा। हाँ हम दोनों आ गए। चलो अब हम नीचे को उतर कर देखते हैं सबसे पहले कौन उतरता है। ठीक है हम अपनी जगह से मुड़ चुके हैं। अनीशा अब देखते हैं सबसे पहले कौन जाता है। अनीशा अब तो देखो मैं ही जाऊंगी। ओहो अनीशा देखना, अब के तो मैं ही जाऊंगी। नहीं करीशा, अब के तो मैं ही जाऊंगी। चलो अनीशा तुम आगे हो पीछे को हो? नहीं मैं तो जा रही हूँ। ओ नहीं मैं भी आ गई हूँ। वो देखो अब मैं भी आने वाली हूँ, तुम भी आ जाओ। को मुझे जीतना हो। हम दोनों तो बराबर आ गए हैं। हाँ अब क्या करें? कोई बात नहीं, हम दोनों ही अपने जीत गए हैं, ठीक है। आप कोई लड़ाई नहीं करने का हाँ, चलो हम फिर से मट्टी में खेल जाते हैं। वो देखो अनीशा, तो हमें दोनों को एक साथ रहना, वरना कोई हमें हमारे हीरे नहीं ले जाए। हाँ। सही कह रही तुम अनीशा। चलो हम दोनों। ओ अब बहुत शाम हो गई है और देखो ट्रैफिक भी कितना है अब।
ओ अब हम मुझे लगता है अब हमें चलना होगा। देखो कितना ट्रैफिक है। सही कह रही हो तुम मनीषा। अरे अंकल तो अभी सीधे हो ही नहीं है, वहाँ ऐसे के ऐसे ही बैठे हैं। ओ भाई मुझे लगता है हमारे अंकल बहुत अपसेट हैं। हाँ हाँ अंकल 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 तो बहुत गुस्सा है मुझे लगता है अनीशा। हमें कुछ करना होगा। चलो हम उन्हें अपनी छवि देने चलते हैं। सही कह रहे हो अनीशा। चलो हम चलेंगे उनके पास। चलो अब हम चलते हैं। ओ बच्चों बच्चों अनीशा और करीशा ये कहाँ को लेके जा रही है ढकेलते ढकेलते। ओहो ये मुझे लगता है अंकल को ठोकने जा रही हैं। हाँ बच्चों। ओहो देखो ये अंकल को ठोकने जा रहे हैं। अंकल अंकल सुनो अंकल अंकल। भैया मुझे कौन आवाज दे रहा। चलो मैं देखता हूँ। बच्चों हम चल रहे हैं। चलो अब हम यहाँ से चलते हैं, बहुत टाइम हो गया है। ओ अब हम घर जाते हैं। बाय बाय।